वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। आप सदा आरोग्य रहें, यही हमारी तमन्ना है। आप सवाल करते हैं, उन्हीं सवालों का हम वीडियो बनाते हैं जवाब के रूप में। आज आपके जो सवाल आए हैं वो खांसी के बारे में है। खांसी सूखी, खांसी बलगमी व काली खांसी, सब के बारे में सवाल आए हैं। सबकी अलग अलग चीज़ें बता रहे हैं। वो प्रयोग करने से, जैसी खांसी हो उसके साथ की चीज़ प्रयोग करने से वो ठीक हो जाती है। देखिए, अंजीर खाने से खांसी में जमा बलगम निकल जाता है। बलगमी खांसी के लिए बहुत बढ़िया है। खांसी से छुटकारा मिलता है, बहुत बढ़िया, ठीक हो जाती है खांसी, और खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। बड़ी इलायची का चूर्ण 2-2 ग्राम दिन में 3 बार पानी के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में आराम मिलता है। काली खांसी होने पर कपूर की धुनी कर लें और उसको सूंघने से आराम होता है। खांसी में जो है मिश्री के साथ अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में चबाइए, इससे खांसी में शीघ्र आराम मिलता है। अदरक का रस शहद के साथ रात को सोते समय चाटें, इसके बाद पानी पिलाएं, इससे खांसी को राहत मिलती है। काली मिर्च तथा मिश्री या मुलट्ठी को मुंह में रखकर चूसें, इससे सूखी खांसी को आराम मिलता है। तवे पर फिटकड़ी भून लें, उसका चूर्ण बनाकर मिश्री या शहद के साथ सेवन करें, सूखी खांसी में आराम मिलता है। 1 तोला मुलट्ठी मतलब 10 ग्राम मुलट्ठी, 2.5 ग्राम काली मिर्च और 5 ग्राम सौंठ, 5 ग्राम अदरक, इन सब को बारीक पीसकर छान लें और 2 तोले गुड़ में मिलाकर बेर के बराबर गोलियां बना लें। जंगली बेर के बराबर गोलियां बना लें। एक एक गोली सुबह शाम